बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद अमीन भट्टी। आज चूँकि मौसम सरमा आ रहा है तो सर्दी से जो अमराज पैदा होते हैं उनके बारे में आगाही दूंगा। सर्दी की अलामात हमारे जिस्म के कान के अंदर ईयर ड्रम टेम्पोलिक मेम्ब्रेन जिसको कहते हैं वहाँ से शुरू होती है, फिर ये हमारे नाक को मुतासर करती है, उसके बाद गले को मुतासर करती है, फिर हमारे हाथों को और पाँव तक चली जाती है। इंसानी जिस्म का दर्जा हरारत 98.7 एब्सोल्यूट और 37 डिग्री सेंटीग्रेड है। जब सर्दी की वजह से दर्जा हरारत गिरता है तो इसको हाइपोथीमिया कहा जाता है। यानी हाइपोथीमिया सर्दी से अगर जिस्म बिल्कुल ठंडा हो जाता है तो उस वक़्त को हाइपोथीमिया अंग्रेज़ी में टर्म है। सर्दी का एक नेचुरल बुज़ुर्गों का बनाया हुआ फार्मूला है कि सर ठंडा, पेट नरम और पाँव गरम तो आप बहुत सी बीमारियों से बचे रहेंगे। लेकिन हमारे जो मौजूदा वक़्त के नौजवान नस्ल है ये बिल्कुल इसके उल्ट करती है। सर पे कोई कपड़ा नहीं, जब खाया पेट भर के खाया और पाँव में जूते जॉगर वगैरह कसे हुए, जिससे ये बीमारियों के चांस बढ़ जाते हैं। 60 साल के वो बुज़ुर्ग जो बूढ़े हैं और वो जो बच्चे जो अभी नुज़ायदा हैं, बहुत छोटे हैं, जिनकी सर्दी का जो मौसम है आ रहा है पहली दफ़ा का है और जिनकी सेंसिटिव हैं, बहुत नाजुक मिजाज हैं, उनमें से तो अभी से सर्दी की अलामात देखी गई हैं। उनको फ्लू हुआ है। फ्लू के साथ आँखों से पानी आना, नाक से पानी बहना, सर में दर्द, छींकें, जिस्म का दर्जा हरारत यानी बुखार हो जाना और गले की ख़राबियाँ, नाक की बंदश वगैरह की अलामत अभी से आ चुकी हैं। जिन लोगों को गर्मी में पसीना नहीं आता और सर्दी में सर्दी नहीं लगती तो ये एक बहुत बुरी कैफियत है, क्योंकि उसकी दिमाग की जो सेंसेशन होती हैं, जो दिमाग महसूस करने की जो सलाहियतें हैं, उनमें कमी आ चुकी है। ये एक अच्छा साइन नहीं है। सर्दी नवंबर में जो अलामत पैदा करेगी यानी पट्ठों का अकड़ाव, जोड़ों का दर्द, यूरिक एसिड की अलामत का बढ़ जाना, ब्लड प्रेशर का बढ़ना, गुर्दे में दर्द और पथरी की दर्द हो सकती है, चेहरे के दाने और जिगर की गर्मी यानी LFT का बढ़ जाना और फेफड़ों की अमराज, नमूनिया, नज़ला ज़ुकाम, खांसी, सांस में रुकावट, नाक की बंदश, चलने से सांस का फूलना, रुक रुक कर सांस का आना जैसी अलामत अगले माह बहुत बढ़ जाएंगी। गले की ख़राबियाँ अब से शुरू हैं और अगले माह शिद्दत अख्तियार कर लेंगी। लिहाजा आप फ्रिज की बनी हुई चीज़ों का इस्तेमाल या पंखे का इस्तेमाल अभी से तर्क करें, ताकि आप सेहत और सलामती के साथ खुश व खुर्रम बेहतर ज़िंदगी गुजार सकें। जनवरी से पहले धुंध होगी, सर्दी होगी तो जो एलर्जी के मरीज़ हैं उनकी अलामत बढ़ जाएंगी, नमूनिया जैसी अलामत पैदा होना शुरू हो जाएंगी। तो आप एलर्जी के मरीज़ अभी से ठंडी चीज़ों का इस्तेमाल बंद करें। उनकी अलामत जो शिद्दत अख्तियार करेंगी वो कुछ ऐसी होंगी: सांस की तंगी के साथ, सीने में दर्द, बुखार, नज़ला ज़ुकाम, सांस का फूल जाना। दिल के मरीज़ों के लिए भी हार्ट अटैक का सबब सर्दी ज़्यादा पैदा करती है, क्योंकि सर्दी के मौसम में नमकियात जो हैं लेते हैं, लेकिन जो पसीने के रास्ते खारिज नहीं होते उनकी मिकदार भी बढ़ जाती है, यूँ ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो जाता है। दूसरा,
सर्दी में जो खून की नालियां हैं उनमें सिकुड़ाव होता है, वो सिकुड़ जाती हैं। ऐसे में हार्ट अटैक के चांस बढ़ जाते हैं। इसीलिए मौसम की तब्दीली के साथ ही अपने आप को तैयार कीजिए। अब आते हैं उन अद्वियात की जानब जो होम्योपैथी में सर्दी के मुतल्लक अमराज में बहुत कारआमद हैं। सबसे पहली दवाई एकोनाइट है। अगर आपको सर्दी लगे, चंद ही घंटों के अंदर आपको फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम बहना शुरू हो गया, साथ आपको घबराहट हो, आपको खौफ की अलामत हों, तो आप एकोनाइट का इस्तेमाल कीजिए। एकोनाइट 200 ताकत में सुबह शाम लीजिए, इंशाल्लाह आप बहुत जल्दी तंदुरुस्त हो जाएंगे। मेरी अगली दवाई फेरमफास 6X है। ये बायोकेमिक की होम्योपैथी की मेडिसन है। अगर आपकी अमराज 48 घंटे के अंदर अंदर है और उनमें शिद्दत आ रही है, तो आप फेरमफास 6X 4 गोली का इस्तेमाल कीजिए। ये आपके नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार, सर दर्द और सांस की तंगी जैसी अलामत में बहुत मुफीद है। इससे अगली दवाई ब्रायोनिया है। अगर आपको पानी की ख्वाहिश 2 लीटर 2-2, 3-3 गिलास की है और आप खुश्क खांसी हो रही है, तो आप पखाना भी आपका खुश्क है, तो आप ब्रायोनिया 30 ताकत में 5-5 कतरे दिन में 3 से 4 बार इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह बहुत जल्दी फ़ायदा होगा। अगर आपको सर्दी लग गई है और बकिया तमाम अलामत के साथ साथ जो सर्दी में हैं, मतली भी है, उल्टी भी हो रही है, एहसास है कि उल्टी हो जाएगी, तो आप एपिकाक लीजिए 5-5 कतरे दिन में 3 बार, इंशाल्लाह बहुत जल्द अफाका होगा। मेरी अगली दवाई आर्सेनिक एल्बम है। वो मरीज़ जिनकी अलामत रात 3-4 बजे के बाद बढ़ जाती है, उनको खांसी होने लगती है, दौड़ा पड़ता है, उनमें सांस की इतनी तंगी हो जाती है कि सांस रुकता हुआ महसूस होता है, उनको लगता है कि बस उनका सुबह उठना मुश्किल हो जाएगा, तो आप आर्सेनिक एल्बम, अगर सांस में सीटी जैसी आवाज़ आती है तो आर्सेनिक एल्बम लीजिए 5-5 कतरे दिन में 3 बार। अगर आपकी छाती में बहुत दुखन है, दर्द फील हो रही है, सांस लेना मुश्किल है, बलगम की शां की आवाज़ें आ रही हैं, खड़खड़ाहट शुरू है बलगम की, तो आप एंटीमोनियम टाट लीजिए। एंटीमोनियम टाट आपकी बलगम को निकाल देगी और आपको मुकम्मल सुकून दे देगी। वो मरीज़ जो दमे का शिकार हैं, उनकी सांस रुकती हुई महसूस होती है, छाती में बलगम बड़ा होता है, सांस लेना दुश्वार होता है, ज़रा सा चलने पर सांस फूल जाता है, छाती में सीटियों की आवाज़ें भी आती हैं, तो आप ब्लाटा मदर टेंशन में लीजिए 5 से 10 कतरे दिन में 3 बार, इंशाल्लाह आपको मुकम्मल शिफा हो जाएगी, आप तंदुरुस्त और तवाना हो जाएंगे। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे।